पुराना लिंक रोड था जो कि ख़त्म था, इसको हम इससे रिप्लेस करेंगे। तो गाइस स्टीयरिंग हमारा अपना नया आ चुका है, पुराना वाला इसके बगल में, नया वाला इसके जस्ट साइड में है। चेकआउट। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल ऑटो टेक कार्बर। तो आज हमारे पास है मारुति सुजुकी सियाज। आज जैसा कि आप देख सकते हो हम इस गाड़ी की ट्रायल लेने वाले हैं। ये डीजल वेरिएंट है। इसमें कस्टमर कंसर्न है कि इस गाड़ी में जैसे रफ रोड पे जा रही है तो आवाज़ आ रही है, तो मैं आपको चेक करा देते हैं पहले ट्रायल लेके। देखो वर्कशॉप के बाहर हमने निकाल ली है और वर्कशॉप के बाहर निकलते ही रफ रोड है और ये कट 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 अगर आपको आवाज़ सुनाई दे रही है तो ये कुछ इस तरीके की नॉइज़ आ रही है इस गाड़ी में। तो कंप्लीट आप इस वीडियो में बने रहो, क्योंकि हम इस गाड़ी में क्या काम करने वाले हैं वो आपको इस वीडियो में ज़रूर पता लगेगा। और अपने इस पेज को ज़रूर फॉलो कर लो और अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाली वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल हो सके। और मैं कोशिश करता हूँ आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूँ, ताकि आप लोगों को क्लियर हो सके हम क्या चीज़ काम कर रहे हैं, क्या कुछ हम चेंजेस करते हैं गाड़ी में। तो कंप्लीट इस वीडियो में बने रहो। चलो हम ले चलते हैं इसको गाड़ी को वर्कशॉप में और देखते हैं क्या कुछ इसमें नॉइज़ है और उस नॉइज़ को हम ख़त्म करते हैं, उस पर हम काम करते हैं। ठीक है। सो गाइस गाड़ी हमने लगा ली है अपने वर्कशॉप में लिफ्ट पे और गाड़ी हमने चेक करी है। जो इसके स्टीयरिंग में ना काफ़ी नॉइज़ आ रही है, तो हम इसका स्टीयरिंग खोलने वाले हैं। स्टीयरिंग खोलने से पहले जो अंदर का जो नक्कल का नट है वो यहाँ से खोल लेंगे और जो भी फिर बाहर की फिटिंग रह जाएगी वो हम खोलेंगे। देख सकते हो यहाँ के नीचे की साइड नक्कल का नट होता है स्टीयरिंग का, वो हम यहाँ से खोल लेंगे 12 नंबर का। फिर इसके बाद बाहर की जो फिटिंग है वो हम खोलेंगे। कंप्लीट आप वीडियो में बने रहो। मैं आपको आवाज़ दोबारा सुनाऊंगा गाड़ी की ट्रायल लेके, आवाज़ ख़त्म हुई है या नहीं हुई है, और भी कुछ हो सकता है इसमें, कुछ और भी प्रॉब्लम हो वो भी हम चेकआउट करेंगे। सस्पेंशन में कुछ और तो ख़राब नहीं है। और जो इसका कॉस्ट होने वाली वो एजेंसी से बहुत कम कॉस्ट हम होने वाली है, कस्टमर के बहुत सी सेविंग करने वाले हैं। एजेंसी जैसा ही काम करेंगे लेकिन एजेंसी जैसा पैसा नहीं लेंगे, एजेंसी से बहुत कम हम पैसे लेने वाले इस गाड़ी का। तो कंप्लीट आप इस वीडियो में बने रहो। सो गाड़ी को उठा लेंगे हम लिफ्ट पे, क्योंकि अंदर से हमने बोल्ट खोल लिए हैं। दोनों साइड के टायर्स, राइट का भी खोल दिया है और लेफ़्ट का भी हम खोल रहे हैं, क्योंकि जो भी सस्पेंशन अटैच है वो हम खोलेंगे। और जो लोअर गाड़ी है जिसके ऊपर स्टीयरिंग टिका हुआ होता है उसको हम खोलेंगे। फिर उसको नीचे उतार के जब हम उसका स्टीयरिंग चेंज करने वाले हैं। कुछ इस तरीके से गाड़ी हमारी दिखती है नीचे से, और इसके ऊपर की साइड होता है स्टीयरिंग असेंबली, जैसा कि आप देख पा रहे हो ये है। और इसको हम खोलेंगे। उसके लिए जो भी यहाँ से अटैच है इस गाड़ी का पार्ट्स, जो भी टायर से अटैच है व्हील से, उसको हम खोलेंगे। और ये भी चेकआउट करेंगे कुछ और सस्पेंशन तो इसमें ख़राब नहीं है जिसकी वजह से नॉइज़ क्रिएट हो रही है। ये डिब्री इसकी खोल दी है और इस साइड से भी आर्म जो है ना यहाँ से अलग कर लिया है। और जो लिंकर है अगर आप देख पा रहे हो जाम है, तो इस वजह से पूरा टाइट खुल रहा है, टाइम लेके खुलेगा। और नीचे से जो माउंटिंग है वो हम खोल रहे हैं। तो इस साइड का लिंकर है वो हमने अलग कर दिया है, देख सकते हो आप। इस साइड से भी हमने सस्पेंशन आर्म निकाल लिया है और जो लिंकर था इस साइड से भी निकल चुका है। स्टीयरिंग हमने इधर से हटा लिया है और अब रह रहे हैं इसके गाड़ी के बोल्ट, ये वाले। उस साइड भी यही सेम बोल्ट है, ये भी हम खोलेंगे। उसके बाद इस टेबल पे हम गाड़ी उतार लेंगे इजीली और फिर हम आपको स्टीयरिंग की कंडीशन चेकआउट कराते हैं। तो दोस्तों हमने जो इसके बोल्ट सारे खोल दिए और अब हमारे गाड़ी नीचे आने वाली है। ये देखो कुछ इस तरीके से नीचे आ चुकी है। ये है पूरा स्टीयरिंग का पार्ट जिसमें आवाज़ बनी हुई है, ये चेक कर सकते हो। इस साइड से भी आवाज़ है और इस साइड भी आवाज़ है। इसका बॉल जॉइंट भी ख़त्म हो चुका है पूरी तरीके से। और रैक में भी काफ़ी डस्टी हो रखा है ये भी, और रैक बुश तो बिल्कुल कटा हुआ है। इसके बुश भी ठीक है, लिंकर भी ठीक है। लिंकर चेक करना ये वाला इधर का तो
ठीक है। उधर का एक दोनों साइड खोल ले, एक बार दोबारा चेक कर लो। तो जो मेन है इसके स्टीयरिंग में काफ़ी आवाज़ थी, तो स्टीयरिंग ही चेंज करेंगे और फिर इसकी अलाइनमेंट करा के और चेकआउट कराते कंडीशन। सो गाइस ये इस गाड़ी की सपोर्ट पे टिका होता है स्टीयरिंग, आप देख सकते हो। सो गाइस इसका ना एक ही लिंक रोड और ख़त्म है, इसको भी हम चेंज करने वाले। एक साइड की ठीक है, एक साइड की ये वाली बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है टाई रोड, तो इसको भी चेंज करेंगे। और स्टीयरिंग की भी बुरी हालत है, तो स्टीयरिंग भी चेंज होने वाला है। ये जो दो पार्ट है ये सिर्फ ये चेंज होगा और गाड़ी में आवाज़ बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। गाइस ये आ चुका है हमारा नया लिंक रोड, ये वाला, और ये हमारा पुराना लिंक रोड था जो कि ख़त्म था, इसको हम इससे रिप्लेस करेंगे। लो भाई ये लगा दो। तो गाइस स्टीयरिंग हमारा अपना नया आ चुका है, पुराना वाला इसके बगल में, नया वाला इसके जस्ट साइड में। चेकआउट करा देते हैं। बिल्कुल देखो ये राणे की ब्रांड है नया वाला, और ये भी पुराना जो था अपना राणे का है। ये जेन्युइनिटी की क्वालिटी है, आप देख सकते हो। OEM क्वालिटी है जो इसमें लग रहा था, वही हम इसमें चेकआउट करा देते हैं। ये देख सकते हो राणे ब्रांड, इसमें भी राणे ब्रांड है, आप देख सकते हो। ये जो राणे का मार्क है, इस पर भी राणे का मार्क है। सो जो प्रोडक्ट है जो इसमें यूज़ कर रहे हैं वो OEM क्वालिटी, जेन्युइन क्वालिटी हम यूज़ कर रहे हैं, ताकि जो कंप्लेंट आने का बहुत कम चांस होता है, क्योंकि जो जेन्युइन प्रोडक्ट है वो थोड़े लॉन्ग लाइफ चलते हैं। सो हम लगाने वाले नए वाले स्टीयरिंग को। चलो भाई फिटिंग कर दो। और जो इसका लिंकर था मैं दिखा देता हूँ आपको, चेकआउट करा देता हूँ। ये लिंकर है जो नया हमने इसमें रिप्लेस कर दिया है, लिंकर हमने लगा दिया है। उधर वाला बिल्कुल ठीक है, तो उसको अभी हम चेंज नहीं कर रहे हैं। सो यही होती है कॉस्ट कटिंग। जो ठीक है चीज़ हम वही उसको हम रिप्लेस नहीं करते, जो चीज़ ख़राब है वही हम चेंज करते हैं। कंपनी में अननेसेसरी चीज़ें चेंज कर देते हैं, एजेंसी में शायद दोनों लिंकर हो सकते हैं, एजेंसी वाले चेंज कर देते हैं, लेकिन हम इन केस हम दोनों चीज़ चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ एक ही चीज़ चेंज करेंगे। और सिर्फ स्टीयरिंग ख़त्म है तो स्टीयरिंग भी चेंज करने वाले हैं। चलो भाई फिटिंग करो। ये देख सकते हो इधर जो इसकी जो चूड़ी है ये हम बराबर कर रहे हैं, जो इसमें पहले थी उस हिसाब से इस साइड की हमने मिला दी जैसे इस साइड की थी, ताकि जो इसका अलाइनमेंट है वो आउट नहीं होएगा ज़्यादा, 19-20 रहेगा। इसको हम फिर मशीन पे करा लेंगे। तो दोस्तों हमने जो इसका स्टीयरिंग है इसमें फिटिंग करके ना गाड़ी पे, और अब हम धीरे धीरे लिफ्ट को डाउन करेंगे और इसके सेंटर जो मिला लेंगे बोल्ट के, ताकि ईजिली आराम से फिटिंग हो सके। तो मैंने आपको स्टीयरिंग चेकआउट करा दिया, बिल्कुल जेन्युइन हमने स्टीयरिंग इसमें यूज़ किया है, OEM क्वालिटी जो इसमें निकला है गाड़ी के साथ का। सो हम गाड़ी को आपको ट्रायल करके और दिखाने वाले हैं, गाड़ी की इसकी फिटिंग करने के बाद स्टीयरिंग की। फाइनली जो है आप देख सकते हो फिटिंग कर दिया है ऊपर की साइड से, जो नीचे के सारे बोल्ट थे वो लगा दिए। अभी नक्कल के 1-2 बोल्ट रह रहे हैं और ऊपर का 1 बोल्ट रह रहा है, वो फिटिंग करना है। और उसके बाद हम चेकआउट कर भी लग चुका है, देख सकते हो। ऊपर का नट रह रहा है वो लगाना है अभी। तो ये जो माउंटिंग के नट है ये भी अभी फिटिंग करेंगे। और इधर से जो साइलेंसर की फिटिंग थी जो यहाँ से अटैच थी गाड़ी से, रबड़ के बूस ये हमने हटाए थे, लगा देंगे। और वो फिर हम गाड़ी को डाउन करने वाले हैं। सो गाइस गाड़ी हमने डाउन कर ली है लिफ्ट से, क्योंकि जो नीचे की फिटिंग है वो अप्रोक्सीमेटली कम्प्लीटली हो चुकी है, और ऊपर से हमने नकल मिलाना है इसका। तो अभी चेकआउट करते हैं। गाइस गाड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, फाइनली फिटिंग ऊपर की हो चुकी है। अंदर के साइड का जो बोल्ट हमने खोला था वो भी हमने फिटिंग कर दिया। तो गाड़ी की हम लेते ट्रायल और आपको साउंड चेक कराते हैं गाड़ी में है या नहीं है। फाइनली हम गाड़ी की ट्रायल ले रहे हैं, आप देख सकते हो। रफ रोड है आगे और आपको चला के दिखा रहे हैं, ये आप देख सकते हो। बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है गाड़ी में, जो आवाज़ थी इसकी ख़त्म हो चुकी है। पहले आपको काफ़ी आवाज़ नज़र आ रही होगी, काफ़ी आवाज़ सुनने में आ रही होगी, लेकिन अब इसमें कोई आवाज़ नहीं है। गाड़ी बिल्कुल बिंदास हो चुकी है, क्योंकि जो आवाज़ थी वो स्टीयरिंग की, और जो लिंक रोड मैंने आपको दिखाया था वो एक साइड का कटा हुआ था। ये 2 चीज़ हमने चेंज की है, और जो इसकी प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल सॉर्ट आउट हो चुकी है। आई थिंक आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। गाइज आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ अपने इस चैनल को जाके सपोर्ट दिखाओ, प्यार दिखाओ, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए कोशिश करता हूं कि अच्छी से अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए बना के मैं अपलोड करूं। तो आई थिंक आप लोगों का सपोर्ट मेरे को चाहिए, तो प्लीज़ अपना सपोर्ट अपने इस चैनल को ज़रूर दिखाओ, ताकि आप लोगों के लिए जल्दी से जल्दी वीडियो लेके आता रहूं। और मेरा इंस्टाग्राम पे पेज है om/.motor, उसको भी जाके आप फॉलो कर सकते हो। तो गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है, अब इसका हम अलाइनमेंट करा के गाड़ी को वर्कशॉप पर लेके जाते हैं। आई थिंक थैंक यू गाइज फॉर योर लव एंड सपोर्ट, थैंक यू।